ओम नमः शिवाय। आज हम सुनेंगे एक ऐसे पापी की कहानी जो अनजाने में की गई शिव भक्ति से धन के देवता कुबेर बन गया। ये कथा है गुणानिधि की। एक समय की बात है, दीक्षित नाम के एक विद्वान ब्राह्मण का पुत्र था गुणानिधि। पिता संस्कारी थे, परंतु बेटा बुरी संगत में पड़कर जुआरी गैम्बलर बन गया। जब पिता ने उसे घर से निकाल दिया तो वो दाने दाने को मोहताज हो गया। भूख और प्यास से तड़पता हुआ गुणानिधि घूमते घूमते महाशिवरात्रि की रात एक शिव मंदिर में जा पहुंचा। मंदिर में भक्तों की भीड़ थी, भगवान को भोग चढ़ाया जा रहा था। गुणानिधि की नीयत पूजा की नहीं थी, वो तो बस उस भोग को चुराने का मौका ढूंढ रहा था। रात गहरी होती गई, भक्त सो गए, अंधेरा हो रहा था। उस रात गुणानिधि के हाथों अनजाने में शिवजी की 3 बड़ी सेवाएं हो गई। उपवास, व्रत। उसे कई दिनों से खाना नहीं मिला था, इसलिए अनजाने में शिवरात्रि का उसका उपवास फास्ट हो गया। जागरण। चोरी करने के लिए उसे रात भर जागना पड़ा। इस तरह शिवरात्रि का जागरण भी संपन्न हो गया। दीपदान। रात के समय जब मंदिर का दीपक बुझने लगा और अंधेरा होने लगा तो गुणानिधि को लगा कि अंधेरे में वो प्रसाद कैसे चुराएगा। इसलिए उसने अपनी धोती कपड़े का एक टुकड़ा फाड़ा और उसकी बत्ती बनाकर दिए में डाल दी ताकि रोशनी बनी रहे। इस तरह उसने शिवजी के लिए दीप जलाया। जब वो प्रसाद लेकर भागने लगा तो वहाँ के पहरेदारों ने उसे पकड़ लिया और उसकी वहीं मृत्यु हो गई। जैसे ही उसकी मृत्यु हुई, यमराज के दूत उसे नरक ले जाने के लिए आए, क्योंकि उसने जीवन भर पाप किए थे। लेकिन तभी भगवान शिव के गण शिवागण वहां आ गए और यमदूतों को रोक दिया। यमदूतों ने पूछा, ये तो महापापी है, इसने जीवन भर चोरी और जुआ खेला है, आप इसे शिवलोक कैसे ले जा सकते हैं? शिवगणों ने उत्तर दिया, ये सत्य है कि ये पापी था, लेकिन शिवरात्रि की रात इसने अनजाने में ही सही पर भगवान शिव की महान सेवा की है। इसने उपवास किया, जागरण किया और अपनी धोती फाड़कर भगवान के लिए दीपक जलाया। भगवान शिव भाव के भूखे हैं, इस एक कर्म ने इसके सारे पाप धो दिए हैं। भोलेनाथ की कृपा देखिए, जिसने चोरी के लिए दिया जलाया उसे शिवजी ने अगले जन्मों में कुबेर बना दिया, वो देवता जो दुनिया भर के खजाने के मालिक हैं। यही महिमा है शिव महापुराण की। जो अनजाने में की गई भक्ति का इतना बड़ा फल दे सकते हैं, वो सच्चे मन से पुकारने पर क्या नहीं देंगे। बोलो हर हर महादेव।